गाइस, आप GoPro अगर यूज़ करते हैं तो आपको पता होगा कि GoPro अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो उसमें एक बैटरी में आप लॉन्ग टाइम तक शूट नहीं कर सकते, क्योंकि एक लिमिट होता है एक बैटरी का भी। आप 1 घंटे तक या फिर मोटो व्लॉगिंग करते 1 घंटे तक आप शूट करेंगे, उसके पास बैटरी का लिमिट होता है। उसके बाद वो बैटरी भी डाउन हो जाएगी और GoPro आप यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो GoPro की जो बैटरी है उसके ऑप्शनल में हम क्या कर सकते हैं, उसके ऑप्शनल में हम एक चीज़ कर सकते हैं, हम एक्स्ट्रा बैटरी कैरी कर सकते हैं या फिर पावर बैंक लगा के हम उसे रख सकते हैं, बैटरी कैरी सकते हैं। तो मैं आपको एक दूसरा ऑप्शन जो आज दिखाने वाला हूँ वो है एक्स्ट्रा बैटरी का। तो जो मैं वो एक्स्ट्रा बैटरी दिखा रहा हूँ वो है ये, जो है रीफ्यूल बाय डिजी पावर कंपनी की तरफ से। गाइस, ये बैटरी की खासियत ये है कि ये सेम टू सेम GoPro की तरह दिखता भी है और फीचर्स भी सब सेम है, और ये सबसे बेस्ट बात ये है कि ये GoPro में सपोर्ट भी करता है। आपका GoPro का अगर बैटरी अगर डाउन हो गया तो आप रिप्लेसमेंट में ये बैटरी लगा के आप उसे चला भी सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसे टेस्ट भी किया है, ये चलता है वाकई। मैंने ये जो बैटरी है गाइस, ये मैंने ऑनलाइन सर्च किया था, बट ये ऑनलाइन में अवेलेबल, आई थिंक सही इंडिया में भी अवेलेबल नहीं है। तो ये एक्चुअली मैंने कनाडा में मेरे फ्रेंड है उनके थ्रू मैंने मंगाया है इंडिया में। तो इसका जो प्राइस है कैनेडियन डॉलर में मुझे पड़ा है $29, और अगर मैं इंडियन करेंसी में इसे देखता हूँ तो ये होता है कन्वर्ट करके 1600 रुपीज़ में ये मुझे बैटरी पड़ी है। अब गाइस, अगर इस बैटरी की टाइम अगर लिए कितनी देर चलता है तो 1 आवर 35 मिनट इसका रनिंग टाइम है पर बैटरी का। गाइस, अगर आप GoPro की बैटरी परचेज़ करते हैं तो GoPro की एक बैटरी की प्राइस है 1800 से 2100 रुपये तक के। यस, 2100 तक में GoPro की सिर्फ एक बैटरी आती है, और मैंने गाइस ये बैटरी जो परचेज़ की है वो 1600 रुपये में बैटरी परचेज़ की है, बट वो भी मैंने 2, सही सुना आपने गाइस, एक नहीं, मैंने 2 बैटरी परचेज़ की है 1600 रुपये में, ये रिफ्यूल कंपनी की। तो आइए मैं आपको ये बैटरी दिखाता हूँ जो हम यूज़ कर सकते हैं ऐसे रिप्लेसमेंट ऑफ GoPro बैटरी, और प्राइस में भी हमें ये बहुत रीज़नेबल है। गाइस, ये बहुत ही बेस्ट चीज़ है अगर आप GoPro में लॉन्ग शूट करना चाहते हैं या लॉन्ग ट्रैवल करके कुछ प्लानिंग है आपका कि GoPro यूज़ कर सके, तो ये बेस्ट ऑप्शन है। एटलीस्ट ये 3 बैटरी, GoPro की 1 बैटरी और ये 2 बैटरी मिलाकर आप एटलीस्ट 3 से 4 घंटे आप एटलीस्ट शूट कर सकते हैं कंटिन्यूसली GoPro से। तो आप देख सकते हैं ये है रिफ्यूल्ड डीजी पावर कंपनी का बैटरी, बिल्कुल GoPro की तरह है। मैं आपको GoPro की बैटरी के साथ कंपैरिजन करके दिखाता हूँ। ये गाइस, ये है GoPro की बैटरी और ये है रिफ्यूल्ड डीजी पावर कंपनी की बैटरी। आप देख सकते हैं दोनों बिल्कुल ही सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है। को चारों तरफ से दिखा देता हूँ, ये देखिए गाइस, बेस्ट है। और ये GoPro में सपोर्ट भी करता है, GoPro में चलता भी है, ये मैंने टेस्ट ऑलरेडी कर लिया है। आपके सामने भी मैं दिखाता हूँ कि ये GoPro के अंदर किस तरह से फिट हो जाता है और चलता भी है। सेम प्रोसीजर ही है, इसे हमें GoPro के अंदर फिट करना है। ये रेड लाइट ब्लिंक हुआ और देखिए गाइस, GoPro ऑन हो चुका है। तो ये बैटरी बिल्कुल ही सपोर्ट करता है GoPro को। तो गाइस, हाईली रिकमेंडेड है ये बैटरी, आप ले सकते हैं। नॉर्मली जो थर्ड पार्टी बैटरी होती है उन्हें निकालने में थोड़ा प्रॉब्लम होता है, बट गाइस ये बैटरी GoPro की तरह है, बिल्कुल सिंपल, और बस जो प्रोसीजर उसमें करना है वही सेम प्रोसीजर, ये बैटरी बाहर आ जाता है। गाइस, ये आपको मैंने जो बताया है बहुत ही बेस्ट चीज़ है, जो बैटरी आप ऑप्शनल यूज़ कर सकते हो और GoPro को लॉन्ग टर्म के लिए या लॉन्ग टाइम के लिए आप इसे कंटिन्यूसली शूट भी कर सकते हो इस बैटरी की हेल्प से। गाइस, अभी हम अगर ये 2 से 3 बैटरी अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो
जायज़ है कि हमें ये बैटरी चार्ज भी करनी होगी। तो हमें कभी भी गोप्रो की बैटरी या फिर रिफ्यूल की बैटरी अगर चार्ज करनी है तो हमें गोप्रो के अंदर डालना होगा और इसे चार्जिंग पोर्ट पर लगा के चार्ज करना होगा। तो उससे क्या होगा कि हमारा गोप्रो तो बिजी रहेगा ही चार्जिंग में, बट इसके साथ साथ हमारा टाइम भी कंज्यूम होगा अगर हम इंडिविजुअल एक एक बैटरी अगर गोप्रो के डाल के चार्ज करेंगे। तो बेस्ट ऑप्शन इसके अंदर गाइज ये है कि हम एक चार्जर भी परचेस करके रखें अगर हम एडिशनल बैटरी यूज़ कर रहे हैं तो मैं आपको बताता हूँ कौन सा चार्जर जो मैंने लिया है। वो है यंत्रालय का, जो मैंने ऑनलाइन से अमेज़ोन से परचेस किया है। गाइस अमेज़ोन में आपको चीप प्राइस में भी मिल जाएगा। 350 से लेके स्टार्ट होता है, 550 650 मैक्सिमम प्राइस तक होता है, डिपेंड्स अपॉन ब्रांड गाइस। बट फिर भी मैं कहूँगा कि आप थोड़ा अच्छे ब्रांड का लीजिएगा। 350 में बताया, मैंने ये 550 का लिया है, जिसमें आप 2 बैटरी एक साथ परचेस कर सकते हैं। 2 अलग अलग स्लॉट दिया हुआ है, आपको सिर्फ उसके अंदर बैटरी सेट करना है और इस तरह से पुश कीजिए। सेट हो गया। ये गोप्रो की बैटरी भी यहाँ लगा देते हैं, देखिए वो भी सपोर्ट करेगा। ये देखिए ये सेट हो गया दोनों। और ये USB केबल है, हमें यहाँ पे इंसर्ट करना है और डेटा केबल की तरह हमें पोर्ट पे लगा के इसे चार्ज करना है। जब आप चार्ज करेंगे तो यहाँ पे दोनों लाइट्स जो है वो रेड कलर की ब्लिंक होगी। जब ये बैटरी फुल हो जाएगा तो ये ग्रीन हो जाएगी, तब हमें ये बैटरी निकाल देना है। इसका मतलब बैटरी फुल हो चुका है। तो गाइस ये जो बैटरी चार्जिंग पॉइंट है ये भी बहुत ज़रूरी है अगर हम एडिशनल बैटरी कैरी कर रहे हैं तो गाइस ये सब जो चीज़ें एक्सेसरीज़ मैंने आपको बताई, ये अगर आप गोप्रो प्लान है आपका कि गोप्रो को मैं लॉन्ग टर्म के लिए या फिर लॉन्ग टाइम के लिए हर ट्रैवल में यूज़ करूँगा या एज ए व्लॉगिंग यूज़ करूँगा, तो मेरे हिसाब से ये सब चीज़ें जो है बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी और नेसेसरी चीज़ें हैं। गाइस अगर आपको मेरी ये सारी इन्फॉर्मेशन चीज़ें हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। साथ ही साथ नोटिफिकेशन बटन को भी क्लिक कीजिएगा, क्योंकि मेरे ये जो वीडियोस हैं अभी गोप्रो के थ्रू वो आपको केरला ट्रिप में शॉर्ट ही में देखने मिलेंगे। थैंक यू।